घने जंगल के किनारे एक सुंदर मोर, एक हरा भरा तोता और एक नन्ही सी चिड़िया साथ रहते थे। मोर को अपनी खूबसूरती पर बहुत घमंड था। तोता अपनी मीठी आवाज पर इतराता था और चिड़िया खुद को छोटा समझकर चुप रहती थी। एक दिन जंगल में तेज आंधी आ गई। मोर के भारी पंख उड़ नहीं पाए। तोता डर के मारे बोल नहीं पाया। तभी छोटी सी चिड़िया ने सबको पास के सुरक्षित पेड़ तक रास्ता दिखाया। आंधी रुकने के बाद मोर और तोता समझ गए कि सिर्फ सुंदरता या आवाज नहीं, समझदारी और हिम्मत भी असली ताकत होती है। तीनों उस दिन से सच्चे दोस्त बन गए।